हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल बाइक जोन बिहार। सो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आई होप, मुझे विश्वास है कि आप लोग अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज हमारे पास जो बाइक आई है वो पैशन प्रो है और उसमें एक प्रॉब्लम है जो कि जब बाइक चलती है तो जब गर्म होती है तो टाइमिंग चेन में आवाज आ जाती है। कस्टमर बोलते हैं कि हमने 1 महीना पहले टाइमिंग चेन चेंज करवाया, पूरा सेट चेंज करवाया, सभी कुछ सही से करवाया, उसके बावजूद भी ये दिक्कत आ रही है। तो ये दिक्कत आखिरकार कहाँ से आ रही है, तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें, मैं आप लोगों को डिटेल बताऊंगा। तो गाइस, मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो फ्रेंड देखिए, इस बाइक में जो बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, जब इसकी इंजन गर्म हो जा रही थी तो बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम आ रही थी। इंजन से बहुत ही झंझनाहट की आवाज आ रही थी। तो मैकेनिक ने सब कुछ चेंज किया, बट एक चीज इसमें चेंज नहीं किया, इसी के कारण से आवाज आ रही थी। तो आवाज सुनिए यहाँ पे, तो बहुत ज्यादा साउंड है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों ने देख लिया होगा कि इंजन में कितना ज्यादा साउंड आ रही है। तो अभी सबसे पहले मैं इस बाइक को, इसकी मैग्नेट को खोल रहा हूँ, इसकी टाइमिंग चेन को बाहर निकाल रहा हूँ। तो इस बाइक में मैकेनिक ने सारा कुछ नया डाल दिया था, लेकिन इसमें एक चीज नहीं डाला है, तो वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। आप लोग वीडियो में बने रहे। तो यहाँ पे सारा सामान मैंने जो जीन्युइन ले लिया है। तो यहाँ पे एक सामान और है, वो भी लाना है अभी। तो इस बाइक में मैं अभी डालूंगा। तो सबसे पहले खोल रहा हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें। मैं आप लोगों के लिए ऐसा लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं इसकी मैग्नेट को खोल रहा हूँ, जो कि 14 mm की पाने लगती है यहाँ पे। तो मैग्नेट को यहाँ पे मैं ओपन कर रहा हूँ मैग्नेट पुलर के माध्यम से। तो जब भी ये सब काम करे तो टूल्स का सही इस्तेमाल करें यहाँ पे, और ज्यादा उल्टा सीधा काम नहीं करना है, नहीं तो मैग्नेट खराब हो जाती है। तो अब इसके लॉक को मैं निकाल दिया हूँ। तो अब सारा कुछ यहाँ पे खुल गया, और अब मैं इसकी प्लेट को यहाँ पे पहले खोलूंगा इम्पैक्ट के माध्यम से। तो भाई, 1 महीना पहले यहाँ पे टाइमिंग चैन पूरा सेट न्यू डलाई थी, तो देख सकते हैं आप कि पूरा सारा कुछ न्यू डाली थी, फिर भी आवाज जो है इसकी सही नहीं हुई, और कस्टमर्स जो है बिल्कुल परेशान थे यहाँ पे। तो देखिए, यहाँ पे प्रॉब्लम क्या थी वो मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे सारा जीन्युइन सामान ले लिया हूँ। और एक चीज और देखिए, यहाँ पे जो पुश रड होती है, भाई ने सारा कुछ नया डलवाया, लेकिन ये पुश रड जो है वो नया नहीं डलवाए थे। इसीलिए आपकी बाइक जो है, जब इंजन गर्म होती है तो इंजन ऑयल जो है वो थोड़ा पतला हो जाती है, उसके कारण जो है यहाँ से पुश रड से ऑयल लीकेज होती है। तो आपके इंजन में झंझनाहट की आवाज आ जाती है, और सही से कंप्रेसर नहीं बना पाती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे टाइमिंग चेन को इंस्टॉल कर रहा हूँ, और ये बिग वाले रोलर है, इसे भी फिर से मैं नया डाल दे रहा हूँ। तो जब भी टाइमिंग चेन चेंज करें तो आपको ये पुश रड जो है वो बहुत ही कंपलसरी है यहाँ पे डालना। उससे क्या होती है कि आपके इंजन की टाइमिंग चेन जो है उसकी लॉन्ग लाइफ बनी रहती है, और जो ज्यादा वाइब्रेशन होती है वो नहीं होती है। तो ये हमारी कंप्लीट हो गई है। तो इसे टाइमिंग में मिला के बढ़िया से, टाइमिंग को आप लोगों को दिखाऊंगा यहाँ पे, टाइमिंग मिला के और अच्छे से यहाँ पे फिट करूंगा। तो ये यहाँ पे पुश रड की जो नट है, ये रोलर की जो नट है उसे भी चेक कर लेनी है, वो भी कटी हुई जाती है तो इंजन में झंझनाहट की आवाज आती है। बट हमारी रोलर की जो नट है वो बिल्कुल ही परफेक्ट है। तो ये यहाँ पे फिट हो चुकी है, और ये पुश रड है, और ये पुश रड की रबड़ है जो कि बिल्कुल न्यू है। तो इस तरीके से साफ करके यहाँ पे लगा लेनी है, और यहाँ पे ऑयल डाल के इसे कंप्रेसर बना लेनी है अच्छे से। तो देखिए किस तरीके से यहाँ पे कंप्रेसर बनती है। अभी देखिए बिल्कुल फ्री है। तो टाइमिंग चेन को टाइट रखने का काम यही करती है। तो यहाँ पे देखिए ऑयल के माध्यम से मैं अभी इसे यहाँ पे कंप्रेसर बना लूंगा। अभी देखिए कितना फ्री है, ये बिल्कुल टाइट हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे कंप्रेसर बनानी है। और वैसे भी जब बाइक स्टार्ट होती है तो इसके अंदर ऑयल चल जाती है, तो आपकी टाइमिंग चेन जो है ऑटोमेटिकली टाइट हो जाती है यहाँ पे। तो ये बिल्कुल देखिए अब बिल्कुल परफेक्ट हो गई है, ये टाइट हो गया। अब यहाँ से कंप्रेसर लीकेज नहीं हो रहा है। अब ये जो है टाइमिंग चेन को हमेशा एनी टाइम एनी हाउस टाइट करके रखेगी। तो ये बिल्कुल अब कंप्लीट हो गया है, और ये टॉप पे है। तो कवर लगा के नहीं, अंदाजा से यहाँ पे मैं टॉप कर दिया हूँ, वो बिल्कुल परफेक्ट आएगी। मैग्नेट चाबी का जो निशान है देख रहे हो आपकी ब्लॉक की तरफ है, वो बिल्कुल एकदम फ्री है। और देखिए यहाँ पे भी मैंने टाइमिंग को एडजस्ट कर दिया हूँ, और ये बिल्कुल परफेक्ट आएगी, मुझे पता है। तो देखिए अब टाइमिंग चेंज जो कितना टाइट हो चुकी है यहाँ पे कंप्रेसर के कारण। कंप्रेसर यहाँ से जो पुश रड से जो बनाया वो जो है टाइमिंग चेन को एकदम बिल्कुल ही टाइट कर दिए, और अब ढीला नहीं होगी। और लास्ट तक बने रहे, मैं आप लोगों को इसकी साउंड भी सुनाऊंगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, ताकि दूसरे की भी मदद हो। और मैं आप लोगों के लिए ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमेशा लाता रहता हूँ।
तो गाइस ये हो गई है अब कंप्लीट, और मैं सीधे आप लोगों को इसकी आवाज सुनाता हूँ अब। या